तो बात करते हैं एस नाम से शुरू होने वाली लड़कियों की नेचर और उनकी आदतों के बारे में। एस नाम की लड़कियां स्मार्ट और इंटेलिजेंट होने की वजह से हर चीज को आसानी से समझ लेती हैं और इन्हें नई से नई चीज जानने की बहुत ज्यादा बेचैनी रहती है। एस नाम की लड़कियों के अंदर लीडरशिप की क्वालिटी होती है और ये किसी भी काम को बहुत जिम्मेदारी से पूरा करती है। एस नाम की लड़कियों को अपनी बातों को दूसरे से शेयर करने की जगह खुद के मन के अंदर दबाने पे ज्यादा भरोसा रहता है। एस नाम की लड़कियों को गुस्सा बहुत आता है, ये छोटी छोटी बातों के अंदर गुस्सा हो जाती है। एस नाम की लड़कियां दूसरों के कंपैरिजन में ज्यादा केयरिंग होती है और ये अपने फैमिली का काफी ज्यादा ख्याल रखती है।